हाय गाइस, आज के न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे अभी 1 बज रहा है और मूर्ति उठे से पहले ही दशहरा में पंडाल उठ गया है। यहाँ पे मतलब पंडाल खुल गया है और इसमें इधर साउंड वाउंड भी सब बना गया है और इधर जो था लाइट सब खुल गया है। इधर अभी साउंड चेक होगा, उसका व्यू दिखाएंगे।